Hello everyone, my name is Bhavesh Lohar and I welcome you on my YouTube channel Quest Achiever. So today is our topic. Basically we are continuing the speed, time and distance. Okay, then problem on trains. Okay, so today's topic is basically sub part of this only. So problems on train, there also the speed time really matters. Train fast ja rahi hai, slow ja rahi hai, jaldi pahuncha rahi hai, late pahuncha rahi hai. So we'll understand basic things. Okay, there also the speed like 60 km per hour, 80 km per hour, ye sab cheeze hum padhenge. Okay, so this is my train, I just draw. Okay, this is my train crossing one pole, like signals hote na apne railway tracks pe, this crossing one poles. So this, suppose this is traveling here and after crossing this, question mein aayega. Suppose a fixed point is given and then this much time is taken to cross a fixed point. So then what is the length of the train? This is the question. So many questions will be there, I will tackle, okay, one by one. So just understand the concept. So how you can write the speed? Speed is equals to distance. Distance is basically the length of the train only, because this much distance only travel na. Yahan se ye gaya, yahan pe aaya, train aage aayegi. And how much time, इन्होंने बताया भी था कि the time taken to cross the fixed point. ये fixed point कुछ भी हो सकता है, एक pole भी हो सकता है, एक आदमी भी हो सकता है, एक tree भी हो सकता है, कुछ भी एक fixed point. उस fixed point का कोई length नहीं होगा, because हम देखो train का length तो काफ़ी बड़ा होता है, okay, almost meters में होता है. और बाकी जो ये fixed point हो गया, hardly बोलते ना 50 cm, कुछ ज़्यादा से ज़्यादा अगर हुआ तो 1 meter max to max, उससे कम नहीं होगा, उससे ज़्यादा नहीं होगा. Understood? So we'll consider the length of the train only. So distance will become the length of train. And नीचे जो आएगा time. Time taken to cross a pole. Time taken. Taken by what? Taken by train to cross a pole. Understood? So this is how you can find out the speed of the train. Understood? So this is the train and which is reaching toward this, okay, and the given time is basically how much time is taken by the train to cross the pole. So the speed, length of train nikalna hai upon this. Aage ek aur question batata hu main tum logo ko. Okay, so similarly this is my train, okay, and this is my platform. Yahan pe platform hai. Platform ka length suppose L2 hai iska length. नाउ यहाँ पे आया फ्रंट पार्ट, सपोज ट्रेन का फ्रंट पार्ट आया एंड देन इट विल लीव क्रॉसेस द प्लेटफॉर्म हियर. ट्रेन यहाँ पे क्रॉस कर चुकी है, ठीक है. सो हाउ मच टाइम टेकन बाय द ट्रेन टू क्रॉस द प्लेटफॉर्म, तो अभी क्या होगा, अभी स्पीड कैसे, स्पीड का फॉर्मूला क्या होगा. स्पीड इज इक्वल्स टू डिस्टेंस, डिस्टेंस ऑफ लेंथ L1 प्लस L2 भी आएगा, बिकॉज अभी प्लेटफॉर्म का लेंथ तो बड़ा बड़ा होता है ना, राइट. किलोमीटर्स में भी जाते हैं, कुछ कुछ किलोमीटर्स तो है, जो जैसे गोरखपुर का, गोरखपुर है जो यूपी में, उसके सबसे बड़ा प्लेटफॉर्म बोला जाता है वहाँ पे यूपी में सबसे बड़ा है, तो उसका किलोमीटर्स में भी है. सो तो दैट टाइम यू हैव नीड टू कैलकुलेट द, और डिस्टेंस उसका कैलकुलेट किया जाएगा. जैसे फिक्स पॉइंट था तो मैंने कैलकुलेट नहीं किया था, बिकॉज फिक्स पॉइंट में कोई लेंथ होती ही नहीं है, ज़्यादा से ज़्यादा सेंटीमीटर में, उसको हम लोग नेगलेक्ट ही करते हैं. बट हियर द प्लेटफॉर्म लेंथ विल बी एडेड टू द ओरिजिनल डिस्टेंस एंड देन टाइम. टाइम तो पता ही चल जाएगा, टाइम टेकन वॉट, टाइम टेकन बाय द लेंथ, बाय टेकन बाय द ट्रेन टू क्रॉस द प्लेटफॉर्म. अंडरस्टूड? सो ये भी पता चल गया आपको, स्पीड इज इक्वल्स टू डिस्टेंस अपॉन टाइम था, लेकिन डिस्टेंस यहाँ पे क्या आएगा, लेंथ L1 प्लस L2. ओके, अंडरस्टूड? नेक्स्ट सपोज दिस इज माई ट्रेन. थर्ड पार्ट, थर्ड केसेस क्या होगा, इस थर्ड केस लिख लेता हूँ यहाँ पे. दिस इज माई फर्स्ट केस, दिस इज माई सेकेंड केस एंड दिस विल बी थर्ड केस. ओके, दिस इज माई ट्रेन एंड यहाँ पे इसका जो लेंथ है और यहाँ पे वो जो फिक्स पॉइंट है, सपोज मैन है, अब मैन की स्पीड यहाँ पे आ रही है और ये यहाँ से आ रही है. अब स्पीड कैसे निकालेंगे, सपोज इसकी स्पीड S1 थी, इसकी स्पीड S2 थी, तो अभी क्या होगा, व्हेन टू बॉडीज़ आर मूविंग ऑपोजिट डायरेक्शन, ये इधर जा रहा है क्या, सेम डायरेक्शन में नहीं है ना, ऑपोजिट डायरेक्शन, स्पीड क्या होगा, S1 प्लस L2 डिवाइडेड,
S1 प्लस S2 इज इक्वल्स टू स्पीड इज इक्वल्स टू डिस्टेंस। डिस्टेंस तो अभी लेंथ का ही लेंगे बिकॉज मैन का तो फिक्स पॉइंट जैसा हो गया। मैन का लेंथ कितना होगा, देखो मैन अगर बना भी दो ऐसा तो इसका कोई लेंथ नहीं आएगा। ओके सो सिर्फ लेंथ ऑफ ट्रेन ही डालेंगे और टाइम टेकन टू क्रॉस ईच अदर, ये दोनों एक दूसरे को कब क्रॉस करेंगे वो टाइम हम लोग को पूछा जाएगा। तो ये आप निकाल सकते हैं, ऐसा कुछ भी पूछा जाएगा, भले स्पीड ऑफ ट्रेन भी बोल दिया तो फिर निकाल सकते हो, तुम्हारे ऊपर है। अब फोर्थ केस देखते हैं। फोर्थ केस में एक ट्रेन ऐसा है जिसका लेंथ L1, एक ट्रेन ऐसा है लेंथ L2, बोथ आर ट्रेवलिंग इन ऑपोजिट डायरेक्शन। ओके सो देयर विल बी अ स्पीड, दोनों का स्पीड ऑपोजिट डायरेक्शन में है तो प्लस हो रहा है और दोनों का लेंथ ऐड होगा और टाइम टेकन बाय बोथ द ट्रेन टू क्रॉस ईच अदर। अंडरस्टूड, टाइम टेकन बाय ट्रेन्स, दो ट्रेन है ना, ट्रेन T1 एंड T2 टू क्रॉस ईच अदर, टाइम टेकन बाय ट्रेन बस। अंडरस्टूड, ये आएगा। सी, एक चीज़ मैं आपको पहले बता देता था, ये चीज़ यहाँ पे पहले बता देनी चाहिए थी, जब भी दो बॉडी ऑपोजिट डायरेक्शन में ट्रैवल करती है तो स्पीड ऐड होती है, सेम डायरेक्शन में ट्रैवल करती है तो स्पीड सब्ट्रैक्ट होती है। ओके, प्रोवाइडेड दैट S1 इज़ ग्रेटर देन S2, ठीक है। अगर S2 की ज़्यादा होती, S2 बड़ा होता तो यहाँ पे मैं S2 माइनस S1 लिखता, क्लियर है। अंडरस्टूड, सो व्हेनेवर द स्पीड व्हेन बोथ आर ट्रैवलिंग इन द सेम डायरेक्शन देन स्पीड विल बी सब्ट्रैक्ट, व्हेन बोथ आर ट्रैवलिंग इन ऑपोजिट डायरेक्शन देन स्पीड विल बी ऐड। बाकी डिस्टेंस में कभी कोई चेंजेस नहीं होता, डिस्टेंस तो हमेशा ऐड होता है, कोई सब्ट्रैक्ट नहीं होता उसमें। इसलिए लेंथ भले ही यहाँ पे L1 प्लस L2 है व्हेन दे आर ट्रैवलिंग इन ऑपोजिट डायरेक्शन, अगर स्पीड सेम डायरेक्शन में भी बोला रहता तो फिर भी मैं L1 प्लस L2 लिखता था। इसमें स्पीड लेंथ में कोई फ़र्क नहीं आता, मैंने पहले ही बोला था डिस्टेंस इज़ ऑलवेज अ कॉन्स्टेंट, बट स्पीड में चेंजेस आएंगे, स्पीड में सब्ट्रैक्ट होगा जब भी सेम डायरेक्शन में होगा, लेकिन ऑपोजिट डायरेक्शन में होगा तो ऐड होगा। ओके, विल सॉल्व वन क्वेश्चन बेस्ड ऑन इट, सेम टॉपिक व्हाट वी स्टडीड नाउ, विल सॉल्व वन क्वेश्चन। ओके ओके, सो वी आर बैक विद द क्वेश्चन, सो लेट अंडरस्टैंड द क्वेश्चन एंड सॉल्व इट। ओके, विल सॉल्व इट, अ ट्रेन रनिंग एट द स्पीड ऑफ 80 किलोमीटर पर आवर क्रॉसेस अ ट्री। सपोज दिस इज माई ट्रेन। ओके, ड्राइंग पे मत जाइए। ओके, एंड द लेंथ इसका मैं L ले लेता हूँ, ठीक है। ट्री को क्रॉस कर रही है, ट्री इज़ लाइक अ फिक्स पॉइंट ओनली। ओके, ट्रेन क्रॉस कर रही है, ऑब्वियसली क्रॉस करेगी, यहाँ पे हिट नहीं करने वाली है, मैंने तो इसके ऊपर बनाना चाहिए था, ठीक है। क्रॉस करके जा रही है, यहाँ पे एक पॉइंट है, उसके पीछे से जा रही रहेगी सपोज, ठीक है। सो इसका कोई लेंथ नहीं लेंगे, हम लोगों को पूछा क्या है, फाइंड द लेंथ ऑफ द ट्रेन, मैंने बोला था ना लेंथ ऑफ द ट्रेन ही पूछाएंगे ऐसे, क्योंकि फिक्स पॉइंट का कोई लेंथ नहीं होगा। देन द लेंथ ऑफ द ट्रेन इज लेंथ ऑफ ट्रेन हमको निकालना है, देन स्पीड इज इक्वल्स टू लेंथ ऑफ ट्रेन अपॉन टाइम टेकन बाय ट्रेन टू क्रॉस अ फिक्स पॉइंट दैट इज 3। तो हम कैसे निकलेंगे अभी, यहाँ पे मैं लिख लेता हूँ, देन लेंथ, दिस इज लेंथ L ना, तो L इज इक्वल्स टू स्पीड मल्टीप्लाई हो जाएगा टाइम के साथ। ओके, स्पीड कितना दिया हुआ है ट्रेन का, 80 किलोमीटर पर आवर, बट वी रिक्वायर्ड इन मीटर, राइट। सो इसको मेरे को 5/18 में करना पड़ेगा, मीटर पर सेकंड, देखो किलोमीटर पर आवर में दिया रहेगा तो देन यू नीड टू कन्वर्ट बाय मल्टीप्लाइंग 5/80 मीटर पर सेकंड में हो जाएगा, और कितना 9 सेकंड आ जाएगा, ठीक है। सो 9 1 9 2 सा, सो 40 into 5 मतलब 200 मीटर का लेंथ है, हो गया ना। सो दिस इज दी अ ट्रेन रनिंग एट द स्पीड ऑफ 80 किलोमीटर पर क्रॉसेस अ ट्री, एक ट्री है जो हम गांव जाते हैं तो ट्री कितना दिखता है, तो उसको क्रॉस करने को कितना टाइम लगा ट्रेन को, दिस मच 9 सेकेंड लगा, लाइक विद द स्पीड ऑफ 80 किलोमीटर पर आया। सो बेसिकली द लेंथ ऑफ द ट्रेन क्या हुई, इतनी हुई। सो विल सॉल्व वन मोर क्वेश्चन। ओके, दिस इज आवर नेक्स्ट क्वेश्चन, लेट्स सॉल्व इट। अ ट्रेन ट्रैवलिंग एट दिस 48 किलोमीटर पर आवर कम्प्लीटली क्रॉसेस अनदर ट्रेन हैविंग हाफ ऑफ इट्स लेंथ एंड ट्रैवलिंग इन ऑपोजिट डायरेक्शन एट 42 किलोमीटर पर आवर इन 12 सेकेंड्स। सो इट ऑल्सो पासिस द रेलवे प्लेटफॉर्म इन 45 सेकेंड्स, देन द लेंथ ऑफ द प्लेटफॉर्म इज। ओके,
सो बेसिकली ये बात क्या कर रहे हैं, लेट्स अंडरस्टैंड इट. टू ट्रेन ट्रैवलिंग, दिस इज़ माई ट्रेन वन. इसका लेंथ ले लेते हैं, इसकी स्पीड भी ले लेते हैं बिकॉज. और एक ट्रेन ऐसे जा रही है जो छोटी है, उसकी हाफ ऑफ इट्स L2 स्पीड, बट दे आर ट्रैवलिंग इन ऑपोजिट डायरेक्शन. ठीक है, सो दे ऑलरेडी गिवन दैट L2 इज छोटी ट्रेनर, वो हाफ ऑफ इट्स लेंथ है. ओके, एंड इसकी स्पीड गिवन है कितनी है, इन्होंने देख के रखा है ट्रेन दिस मच 48 किलोमीटर आ, जो बड़ी है 48 किलोमीटर पर आ, एंड दिस 42 किलोमीटर पर आ. वो चीज़ों को ध्यान देना है. आप कन्वर्जन अभी भी कर सकते हो और आफ्टरवर्ड्स यू कैन डू इट, डिपेंड्स. ओके, मीटर पर सेकेंड क्वेश्चन क्या है उसके अकॉर्डिंगली हम जाएंगे. ओके, देन विल सॉल्व इट नाउ बिकॉज वी नीड टू आइडेंटिफाई द लेंथ ऑफ ट्रेन निकालना पड़ेगा. देन ऑपोजिट डायरेक्शन में द स्पीड ऐड होगा, लेंथ ऑफ ट्रेन वन प्लस लेंथ ऑफ ट्रेन टू एंड टाइम टेकन टू क्रॉस ईच अदर, इट इज़ गिवन राइट दिस मच. सो 48 प्लस 42, लेंथ ऑफ प्लेटफॉर्म L1 L2 का रिलेशन देखे रखा है इन्होंने, तो मैं इसका यूज़ करूँगा. ओके, सो 2L2 प्लस L2 अपॉन कितना दिया है 12 सेकेंड. सो बेसिकली 3L2 इज इक्वल्स टू 48 प्लस 50 और 90 हो जाएगा, 90 किलोमीटर पर आ रहा होगा, लेकिन इसको मीटर पर सेकेंड में करने के लिए मल्टीप्लाई ऑलरेडी टॉट यू कैसे सॉल्व करना है इसको. 1 ज़ा 5 ज़ा, सो बचेगा कितना 25 इंटू 12 विच इज़ इक्वल्स टू 3L2. ओके, सो 3L2 तो ये कितना होगा, 3 1 ज़ा 3 4 ज़ा, तो 25 4 ज़ा कितना होता है 100 होता है. 100 मीटर का लेंथ किसका है, L2 का है, तो L1 कितना होगा 200 हो जाएगा, 200 मीटर का है. तो बिकॉज उसने बोला था ना, गिवन में ही बोला था उन्होंने, हाफ ऑफ इट्स लेंथ, हाफ ऑफ इट उसका आता है. नाउ इट ऑल्सो पासिस अ रेलवे प्लेटफॉर्म इन 45. यही ट्रेन जो L1 है वो प्लेटफॉर्म को पास कर रही है, मतलब ये मेरी ट्रेन है और यहाँ पे एक प्लेटफॉर्म है, बड़ा सा प्लेटफॉर्म है. ठीक है, अब प्लेटफॉर्म की लेंथ तो काउंट करेंगे, मैंने पहले बता दिया था आपको. ओके, सो लेंथ ऑफ प्लेटफॉर्म अभी निकालना है, तो स्पीड तो हम लोग S1 ही लेंगे, L1 इसको L ले लेते हैं. और कितने टाइम में क्रॉस कर दिए, 45 सेकेंड्स, देखो यहाँ पे दिया हुआ है 45 सेकेंड्स में क्रॉस, टाइम टेकन टू क्रॉस दी प्लेटफॉर्म, तो 45 इंटू 45 सेकेंड्स में है, तो ये 48 कितना है, 48 किलोमीटर पर आ रहा है ना, तो 5/18 से मल्टीप्लाई करवाना पड़ेगा. L1 का वैल्यू पता है, L निकालना है हमको. क्लियर, सो 6 8 ज़ा 48 हो जाएगा, 6 3 ज़ा 1 ज़ा 15 ज़ा, तो 15 × 8 × 5 और इसका वैल्यू कितना है 200. और ये L is the लेंथ ऑफ प्लेटफॉर्म, क्लियर. सो 15 8 ज़ा 120 128 × 5 600 और ये माइन, यहाँ पे 200 है, तो यहाँ पे सॉल्व करके आ सकते हैं ना, 600 - 200 विच इज़ इक्वल्स टू 400 मीटर. अंडरस्टूड, सो द लेंथ ऑफ प्लेटफॉर्म इज़ बेसिकली 400 मीटर. अंडरस्टूड राइट, सो दिस इज़ लिटिल बिट लेंथी बट यू नीड टू अंडरस्टैंड, सिर्फ सॉल्विंग पार्ट था. इफ़ यू अंडरस्टैंड द क्वेश्चन देन डेफिनेटली यू कैन सॉल्व इट. सो आई थिंक दिस मच इज़ क्लियर टू ऑल. सो इफ़ यू लव दिस कंटेंट देन प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब. टिल देन थैंक यू सो मच.